والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بلغ الأولى بكماله كشفت جاب جماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله شاہ است حسین بادشاہ است حسین شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست یزید سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا الہ است حسین اور کسی عاشق نے مزید خوب کہا اپنی محبت کا اظہار کیا عشق کا اظہار کیا غلامی کا اظہار کیا اور اپنے ایمان کا اظہار کیا اور کیا فرمایا میں تمام احباب کی توجہ چاہتا ہوں یہ محفل یا کانفرنس کوئی عام نہیں ہے اور اس کو سجانے والا بھی کوئی عام نہیں ہے اس ذکر حسین میں شہادت حسین میں کانفرنس امام عالی مقام علیہ السلام میں آنے والا بھی کوئی عام نہیں ہے اور اللہ کی عزت و جلال کی قسم جس حسین کا ذکر ہو رہا ہے وہ حسین بھی کوئی عام نہیں ہے پھر آپ اتنی ڈھیلی سبحان اللہ کہہ رہے ہو ایسے لگ رہا ہے جیسے آپ پہلی بار تشریف لائے ہو یا میں پہلی بار گفتگو کر رہا ہوں الحمدللہ ہم وہ حسینی ہیں جو وقت کربلا میں میدان کربلا میں جب امام حسین علی مقام علیہ السلام نے ایک ظالم جابر فاسق زانی شرابی اس مردود نے دین مصطفیٰ کے لیے دین مصطفیٰ کو مٹانے کے لیے دین مصطفیٰ کے حدود کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے علی بغاوت بلند کیا تو حسین ایک نہیں 72 تنوں کے ساتھ میدان عمل میں آ کر جان کا نذرانہ پیش کر کے آپ نے یہ بتایا ثابت کیا واضح کیا دکھایا کہ لوگوں نبی کا نواز تھا اپنے نانا کے دین پر جان دینا تو جانتا ہے مگر اپنے نانا کے دین کو داغدار دیکھنا ہر ہرگز برداشت نہیں کر سکتا تو ہم حسین کے ماننے والے ہیں تو ہمارے اندر وہ جنون ہونا چاہیے وہ جذبہ ہونا چاہیے وہ محبت ہونی چاہیے وہ کیفیت ہونی چاہیے اور ہمیں اسی غلامی کا ثبوت دینا چاہیے جس غلامی کا ثبوت حضرت حر نے دیا تھا ایک طرف اقتدار تھا ایک طرف شہرت تھی دولت تھی سکون تھا مالوتا تھا اور دوسرے طرف مولا حسین کے غلامی تھی لیکن اس حر نے اس دنیا کو جوتی کے نوک پہ رکھا اور امام حسین علی مقام علیہ السلام کی غلامی کو قبول کر کے آپ نے فرمایا کہ مولا حسین بس یہاں تک تو میں آپ کو گھیر کر لایا تھا لیکن اب میں آپ کی بارگاہ میں معافی کا طلبگار ہوں کیا مجھے معافی مل سکتی ہے برادران اسلام میرے مولا حسین کا وہ انداز محبت دیکھیں وہ شفقت دیکھیں آپ نے فرمایا کہ حر ابھی بھی تُو نے دیر نہیں کی ہے اگر تُو آ گیا ہے تو اللہ کی عزت جلال کی قسم میں قیامت میں اپنے نانا کے سامنے تیری شفاعت کروں گا تو دنیا میں بھی آزاد ہے تو قیامت میں بھی آزاد ہے تو آپ اس طرح کے حر بنے کیا نعرہ تکبیر
हमारे रहबर तशरीफ ला रहे हैं, हमारे प्यार तशरीफ ला रहे हैं, बाबा साईं तशरीफ ला रहे हैं। आप नारों की गूंज में किबला बाबा साईं की ज्यारत भी करें और इस्तकबाल भी करें और गुलामाने हुसैन का सबूत भी दें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, लब्बैक या हुसैन, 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 लब्बैक या हुसैन। जिस तरह मैदाने करबला के अंदर हुर ने ये नारा लगाया था कि लब्बैक या हुसैन, ए मेरे मौला हुसैन मैं हाजिर हूँ। आज आप भी इसी तरह सबूत दें, बाबा साईं की जियारत करें और इमाम हुसैन अली मुकाम अली सलाम की मोहब्बत में इस नारे की गूंज मचा दें और आलम दुनिया को बता दें, हम किसी मुल्ला से नहीं डरते, किसी मौलवी से नहीं डरते, किसी फतवा से नहीं डरते, किसी अदना से नहीं डरते, किसी आलम से नहीं डरते और किसी काले से नहीं डरते, किसी सफेद से नहीं डरते। हमने किसी और की गुलामी का दम नहीं भरा, बल्कि हमने उस रसूलुल्लाह की गुलामी का दम भरा है जो रसूलुल्लाह खुद फरमाते हैं, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन। इतनी ढीली सुभान अल्लाह, इतनी ढेर ढीली सुभान अल्लाह। अगर आप लोग निकालेंगे तो बाकी खुतबा कैसे तकरीर करेंगे। अब चूंकि मेरी गुफ्तगू खत्म होने को है, चंद मिनट मैं आप अहबाब के चाहता हूँ, काबिले तवज्जो और ईमान अफरोज के चंद मिनट हैं। अगर इन मिनटों में ये गुफ्तगू समझ में आ गई तो अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम, बाबा साईं के तवसुल से हमारा आना भी यहाँ पर मकबूल और महबूब होगा और बाबा साईं के फैजान से भी, गुफ्तगू से भी, ज़ियारत से भी, बाबा साईं के कलाम और सलाम से भी हम इंशाअल्लाह मुस्तफीद होंगे। मैंने आयत करीमा तिलावत की, बारी ताला की ज़ात बरकात ने इरशाद फरमाया, इन्नल लदीना युअज़ूनल्लाह व रसूला लअनहुमुल्लाह फिद दुनिया वल आखिरा व अअद्दा लहुम अज़ाबन मुहीना। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, जो अल्लाह तबारक व तआला को अज़ियत देता है, और आगे फरमाया व रसूला, और जो उसके रसूल को अज़ियत देता है, यहाँ बात अज़ियत की है, यहाँ बात तकलीफ की है, यहाँ बात दिल आज़ारी की है, तो बारी ताला क्या इरशाद फरमाता है, इन्नल लदीना युअज़ूनल्लाह व रसूला, वो जिसने अल्लाह तबारक व तआला को अज़ियत दी और उसके रसूल को अज़ियत दी, लअनहुमुल्लाह फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाह तबारक व तआला उस पर दुनिया में भी लानत फरमाता है और आखिरत में भी उस पर लानत फरमाता है। अब यहाँ रुक कर मैं आप अहबाब से ये पूछना चाहता हूँ कि जो अल्लाह तबारक व तआला को अज़ियत दे वो लानत है दुनिया के अंदर, जो अल्लाह तबारक व तआला के रसूल को अज़ियत दे वो भी दुनिया के अंदर लानती है और आखिरत के अंदर लानती है। बड़ी खास बात है, जो खुदा को अज़ियत दे वो दुनिया और आखिरत में लानती है और जो उसके रसूल को अज़ियत दे वो भी दुनिया और आखिरत के अंदर लानती है। अब यहाँ पर मैं पूछना चाहता हूँ, क्या इमाम हुसैन आली मुकाम कोई आम है? इमाम हुसैन आली मुकाम कोई आम है या उनकी शहादत कोई आम है या उनको अज़ियत देना कोई आम बात है? अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम, नहीं, एक नहीं बल्कि दर्जनों कुतुब अहदीस के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। मेरे आका ने फरमाया कि लोगों, हुसैन को अज़ियत देना मुझे अज़ियत देना है, हुसैन को तकलीफ देना मुझे तकलीफ देना है, हुसैन को परेशान करना
मुझको परेशान करना है, हुसैन से बोल रखना मुझसे रखना है। फिर मुझे बताओ कि हुसैन को जो अजियत दे क्या वो अजियत रसूल नहीं? तो कुरान पाक की इस आयत से ये वाज़े हुआ, ये मालूम हुआ कि हुसैन को अजियत देना, मुस्तफा को अजियत देना है, हुसैन को तकलीफ देना मुस्तफा को तकलीफ देना है, हुसैन के ऊपर तानोतशी करना मुस्तफा को तानोतशी करना है। तो फिर कुरान पाक की ये आयत बाबा के दुहल ऐलान कर रही है, वो वक्त का यजीद हो या हर दौर का मुनाफिक हो, जिस बदबخت की भी जबान मौला हुसैन की तरफ खुली है, नाबे नाबे का अल्फाज और बतौर गुस्सा थी तो वो दुनिया के अंदर भी लानती है, आखिरत के अंदर भी लानती है, और खुद खुदा ने उस पर लानत करने का हुक्म दिया है। तो फिर कुरान की रूह से आज मिलकर सब जरा यजीद पर लानत करो ना, यजीद पर लानत, इतनी ढीली ढीली लानत, जोर से यजीद पर लानत, यजीद पर लानत, यजीद पर लानत। और बारी ताला ने फरमाया कि लोगों सिर्फ वो लानती नहीं बल्कि आगे फरमाया वअअद्दा लहुम अज़ाबम मुहीना, उसके लिए इंतहाई तकलीफ देने वाला अज़ाब है। और कुरान पाक में जहां कहीं भी अज़ाब मुहीन का जिक्र आया है उससे मुराद कुफार है, कुफार, उससे मुराद कौन है? कुफार है। तो आज ये नुक्ता समझ लो, हुसैन को तकलीफ देने वाला वो कभी मुसलमान नहीं हो सकता, हुसैन को तकलीफ देने वाला वो कभी मुसलमान नहीं हो सकता। तो कुरान ने हमें बता दिया वो लानती भी है और वो अजाब मुहीन का मुस्तहिक है और वो काफिर भी है। तो इन्हीं अल्फाज पर मैं इख्तिताम करता हूँ, अजमत आले नबी भूल न जाना लोगो। यार इतनी ढीली सुभान अल्लाह और इतनी खामोशी, अभी तो हमने किबला बाबा सही का खिताब भी सुनना है, जरा हाथ उठाकर कहो सुभान अल्लाह। अजमत आले नबी भूल न जाना लोगो, अजमत आले नबी भूल न जाना लोगो, देखना गैरों की बातों में न आना लोगो, देखना गैरों की बातों में न आना लोगो, अजमत आले नबी भूल न जाना लोगो। जब फरिश्ते अजल सुन्नी का तारुफ पूछे, जब फरिश्ते अजल हम सब का तारुफ पूछे, बताना ये गदाए दर जहरा है लोगो, बताना ये गदाए दर जहरा है लोगो, अजमत आले नबी भूल न जाना।